हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और आप देख रहे हो इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आप देख सकते हो मेरे पास एक आहूजा 500 वाट का एक एम्पलीफायर आया है। इसका प्रॉब्लम अलग अलग प्रॉब्लम है, दो प्रॉब्लम है इसमें। आप देख सकते हो यहाँ पे एक वॉल्यूम का प्रॉब्लम है। आप मास्टर वॉल्यूम को दोगी या फिर ना दोगी तो फिर भी चलेगा। ये ऑक्स वॉल्यूम अगर दे दोगी तो चलता ही रहता है। इसमें मास्टर वॉल्यूम आप देख सकते हो, जब मैं हिला रहा हूँ तो ऑफ हो रहा है, नहीं तो फुल होके रहता है। और ये जो दोनों साइड का जो चैनल है, एक साइड ओवर हीट होता है लेकिन इस साइड हीट नहीं, एक साइड हीट नहीं होता है। तो अभी देखते एक साइड क्यों हीट नहीं हो रहा है। और कभी कभी क्या होता है, साउंड भी फटा फटा आ रहा था, कभी कभी फटा फटा आ रहा था, कभी फिर क्लियर हो रहा था। तो ये आप देख सकते हो, ये जो वॉल्यूम है इसको मैंने खोल दिया। और वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसीलिए मैं पहले ही एम्पलीफायर को खोला था और मैंने सोचा एक वीडियो बना देते हैं। तो अभी यहाँ पे देख सकते हो, ये जो ग्राउंड का लाइन है वॉल्यूम के साथ, ये टूट गया था, इसीलिए ऐसा हो रहा था। तो अभी इसको भी लगा देते हैं और उसके बाद आपको वोल्टेज चेक करा के दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो 47 वोल्ट आ रहा है, जो कि सही वोल्टेज है। और उस साइड में भी 47 वोल्ट आ रहा था। और ये ड्राइव वोल्ट देख सकते हो उस साइड का, ये इस साइड का भी देख सकते हो 0.49, मतलब सही है, दोनों साइड वोल्टेज सही है। लेकिन ड्राइव वोल्ट सही आने के बाद भी एक साइड हीट हो रहा था और एक साइड नहीं हो रहा था। लेकिन जो इस साइड है, इस साइड में हीट हो रहा था और उस साइड में हीट नहीं हो रहा था। तो अभी इसमें देखना है, मैं ड्राइव वोल्टेज को भी चेक किया, दोनों साइड सेम वोल्टेज है, तो सेम हीट होना चाहिए। और ये जो ट्रांजिस्टर है लगा हुआ था, ये ओरिजिनल आहूजा का ही ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, अभी तक रिप्लेस नहीं हुआ है। तो ट्रांजिस्टर तो इतनी जल्दी ये ख़राब नहीं होगा। तो अभी इसमें लोड डालते हैं और लोड डाल के चेक करते हैं। आप देख सकते हो मैं जीरो, मतलब कॉमन में और एक 4 ओम्स में मैं लोड डाल रहा हूँ इसमें। और उसके बाद चेक करते हैं। ये तो कस्टमर ने बोला मेरे को कि एक साइड हीट हो रहा है, एक साइड नहीं हो रहा है। तो मेरे को यकीन नहीं आया, क्योंकि इसमें वोल्टेज तो दोनों साइड सेम ही आ रहा था, ड्राइव वोल्टेज। तो उसके बाद मैं हीटर कॉइल का जो 4 ओम्स का लोड है इसमें डाल रहा हूँ। अभी इसमें डाल के कुछ देर बजाएंगे, साउंड दे के 1-1.5 मिनट बजाएंगे तो उस टाइम हीट हो जाएगा दोनों साइड। तो अभी चेक करते हैं। ये 2000 वाट का कॉइल लगा दिया मैंने। तो अभी चेक करते हैं कौन सी साइड हीट होता है और कौन सी साइड हीट नहीं होता है। और इसमें से आप देख सकते हो ये स्पार्किंग हो रहा है, तो लोड के कारण ऐसा हो रहा है, मैंने साउंड लगा दिया था इसीलिए ऐसा हो रहा है। तो अभी जो जो ट्रांजिस्टर है उसमें हाथ लगाने से आपको मालूम पड़ जाएगा ये कौन सा ट्रांजिस्टर हीट हो रहा है, कौन सा नहीं हो रहा है। आपको पूरी हीट सिंक में जो जहाँ जहाँ मॉसफेट लगा हुआ था, मतलब जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ था, उसमें हीट आएगा थोड़ा थोड़ा। आप देख सकते हो, मैं चेक कर रहा हूँ तो हीट तो आ रहा है, एक साइड आ रहा है, एक साइड थोड़ा कम आ रहा है, किसी किसी में आ रहा है, किसी किसी नहीं आ रहा है। तो अभी इसमें ड्राइव वोल्टेज चेक करते हैं। तो अभी देख सकते हो ड्राइव वोल्टेज, यहाँ पे देख सकते हो ड्राइव वोल्टेज आ रहा है, जो कि सही वोल्टेज है, साउंड के साथ साथ अप डाउन हो रहा है। और वो साइड में भी सेम आ रहा है। तो ड्राइव वोल्टेज ओके है, आप देख सकते हो ड्राइव वोल्टेज है, ओके वोल्टेज आ रहा था, दोनों साइड सेम वोल्टेज आ रहा है। तो दोनों साइड सेम हीट होना चाहिए, लेकिन एक साइड कम हो रहा है, एक साइड ज़्यादा हो रहा है। तो इसका कारण
आपको बताऊं मैं थोड़ी देर बाद में। ये कभी कभी ऐसा होता है वोल्टेज भी सही रहे और सब कुछ सही रहे, उसके बाद भी एक साइड हीट हो रहा है एक साइड नहीं हो रहा है, और साउंड भी फटा फटा आएगा कभी कभी। नहीं तो आप देखो कि ज़्यादा लोड डालोगी तो 500 वाट के हिसाब से लोड डालोगी तो ओवरलोड हो जाएगा, या तो फिर साउंड में प्रॉब्लम आएगा। तो मेरे को यहाँ पे लग रहा है ये जो दो ट्रांजिस्टर है इसमें हीट नहीं हो रहा है, और ये जो दो ट्रांजिस्टर है इसमें हीट आ रहा है। लेकिन उस साइड में भी सेम 3 ट्रांजिस्टर में हीट नहीं आ रहा है और दो एक ट्रांजिस्टर में हीट आ रहा था। तो इसीलिए वो उतना हीट नहीं हो रहा था उस साइड, क्योंकि इसका जो वोल्टेज है आपको दिखाता हूँ अभी। अभी आप देख सकते हो 43 44 ऐसा कुछ आ रहा था, जो पहले 47 आ रहा था। अभी तो लोड है इसमें इसलिए ऐसा वोल्टेज थोड़ा ड्रॉप हो गया है। तो ट्रांसफार्मर ओके है और कैपेसिटर भी ओके है। तो आप देख सकते हो इस साइड में प्रॉब्लम है, उस साइड में भी प्रॉब्लम है, दोनों साइड में प्रॉब्लम है। इसका कारण है जो रेजिस्टर होता है, आप देख सकते हो 10 वाट का रेजिस्टर होता है 0.39 ओम्स का, 0.39 ओम्स जो कि 10 वाट में होता है। ये जो रेजिस्टर है ये इसका जो लेग होता है ये अंदर से लूज आ जाता है, तो इसीलिए ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है। तो अभी कभी कभी देख सकते हो अभी हीट होगा फिर कभी कभी नहीं होगा, क्योंकि उसमें थोड़ा लूज आता है। अभी थोड़ा हिलेगा तो टच हो जाएगा तो फिर से हीट हो जाएगा, ओके काम करेगा। नहीं तो कभी कभी ऐसा होता है फिर थोड़ा लूज आएगा तो उसमें हीट नहीं होगा, साउंड भी प्रॉब्लम आएगा। तो अभी आपको खोल के ये जो सोल्डरिंग डिसोल्डर हो गया है आपको दिखाता हूँ, और सोल्डरिंग भी कर देते हैं पूरा जितना भी है, पूरा ट्रांजिस्टर जितना है। यहाँ पे 6 वहाँ पे 6, टोटल 12 ट्रांजिस्टर है इसमें। तो जितना भी है उसको सोल्डरिंग करेंगे, क्योंकि वो सब डिसोल्डरिंग हो जाता है। तो ये ज़्यादा दिन एम्पलीफायर हो जाए तो ऐसा होता है, नया नया एम्पलीफायर में नहीं होता। तो ये ज़्यादा पुराना है, ये 15 16 साल हो गया इसका, तो इसलिए इसको सोल्डरिंग करना ज़रूरी है। नहीं तो आपको ऐसा प्रॉब्लम आएगा ही आएगा। और कभी कभी इसका वॉल्यूम देख सकते हो, वॉल्यूम में भी आवाज़ प्रॉब्लम आता है। तो वो अलग बात है, वो वॉल्यूम हाथ लगाने से ही आपको आवाज़ अलग आएगा, खर खर करके आवाज़ आएगा, तो आपको वॉल्यूम रिप्लेस करना पड़ेगा। तो इस केस में ऐसा कुछ नहीं है। ये एक तो मास्टर वॉल्यूम उसका जो ग्राउंड है वो पिन टूट गया था, क्योंकि उसका जो अटैचमेंट था वॉल्यूम का वो थोड़ा हिल गया था, इसलिए ऐसा हो रहा था। तो अभी आप देख सकते हो अभी भी मैं चेक कर रहा हूँ, ये हीट हो रहा है लेकिन दो ट्रांजिस्टर नहीं हो रहा है। ये जो दो ट्रांजिस्टर है ये नहीं हीट हो रहा है, और बाकी हीट हो रहा है। तो अभी उसको भी देखेंगे, क्योंकि कुछ दिन बाद फिर वो भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसलिए जितना भी ट्रांजिस्टर है उसका जो रेजिस्टर होता है पूरी को सोल्डरिंग करेंगे। और दोस्तों अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक शेयर कमेंट कर दो, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ। तो आप देख सकते हो अभी मैं खोल के आपको दिखाता हूँ उस साइड का। तो अभी देख सकते हो मैं एक साइड का खोल दिया, इस साइड का। तो आप देख सकते हो ये जो रजिस्टर होता है यही लूज आ जाता है। तो आप देखोगे कभी कभी आप एम्पलीफायर लगाओगी तो एक साइड हीट होगा एक साइड नहीं हीट होगा, उस टाइम आपका एम्पलीफायर की गेन भी उतना अच्छा नहीं आएगा और साउंड भी फटा फटा मिलेगा आपको। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं जब हिला रहा हूँ आप देख सकते हो नीचे का जो लेग है वो थोड़ा लूज आ रहा है, हिल रहा है। इसी तरह जितना भी रजिस्टर होगा
पूरी ऐसा करेगा, एक ना एक पिन, अगर एक पिन खराब हो जाएगा, मतलब दो रजिस्टर का सिरा होता है, तो वो दोनों में अगर एक लूज हो जाएगा तो ऐसा प्रॉब्लम आ जाएगा, एक ट्रांजिस्टर काम नहीं करेगा। तो इसीलिए आप ये जो जितना भी है आप पूरी को सोल्डरिंग कर देना। तो आप देख सकते हो इस काम में मेहनत भी लगता है थोड़ा, तो इसीलिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर देना, ताकि हमको मोटिवेशन मिले आप लोगों को ये वीडियो दिखाने के लिए। तो सोल्डरिंग करते हैं और उसके बाद फिर से चेक करेंगे दोनों साइड सेम हीट होता है कि नहीं। तो अभी देख सकते हो मैं ये जो दो ट्रांजिस्टर का जो सेट है इसको सोल्डरिंग कर दिया, अभी इसको लगा देते हैं। और एम्पलीफायर का मालिक भी मेरे साथ है, तो वो भी देख रहा है, उसको भी अभी लग रहा है कि मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। नहीं तो फिर और भी जो टेक्नीशियन है उसको भी दिखाया पहले, उसका प्रॉब्लम ही समझ में नहीं आया उसको। वो बोल रहा था ट्रांजिस्टर को रिप्लेस कर दो क्योंकि ये ट्रांजिस्टर ख़राब है। तो एक्चुअली ये ट्रांजिस्टर ख़राब नहीं होता, ट्रांजिस्टर की जगह रेजिस्टर ख़राब हो जाता है। तो आप ट्रांजिस्टर रिप्लेस कर दोगे कोई बात नहीं, बोर्ड तो ऐसे लगा ही रहेगा उधर। तो रेजिस्टर तो आप सोल्डरिंग देख भी नहीं पाओगे क्योंकि उसका पीछे सोल्डरिंग है। तो ट्रांजिस्टर तो ऊपर ऊपर खोल के ऊपर ऊपर लगा देंगे, तो वो ट्रांजिस्टर सेम प्रॉब्लम आएगा आपका। तो आपका जो ओरिजिनल ट्रांजिस्टर है वो रिप्लेस हो जाएगा ऐसे ही। तो इसीलिए आपको इसका प्रॉब्लम समझना होगा, उसके बाद काम करना होगा। अभी जो एम्पलीफायर का मालिक है वो सेटिस्फाइड है, जी हाँ ये काम मेरा ऐसा हो रहा था। और एम्पलीफायर मालिक भी लगा रहा है अभी, जो नाट लगा रहा है बोर्ड में, तो एम्पलीफायर का मालिक ही लगा रहा है। और उसको समझ में आ गया यही प्रॉब्लम था मेरा ओरिजिनल। तो अभी देख सकते हो मैंने लगा दिया है, और जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है उसको लेग को सोल्डरिंग कर देंगे। तो अभी देख सकते हो मैं दूसरा सेट खोल दिया, और वो जो पीछे का दो ट्रांजिस्टर लगा हुआ था उसको भी खोल के लगा दिया मैंने। उतना वीडियो नहीं दिखाया आपको क्योंकि वो ज़्यादा लंबा हो जाता है, और इसका भी इस साइड का दिखाऊंगा। और जो पीछे दो साइड है, दो ट्रांजिस्टर है, उसको आपको खोल के नहीं दिखाऊंगा क्योंकि लंबा हो जाएगा, आप खोल के कर लेना। तो अभी देख सकते हो मैंने इसको भी जो ट्रांजिस्टर है, तो अभी इसको देख सकते हो इसका लेग हटा रहा हूँ ताकि ये बोर्ड को ओपन कर सकता हूँ मैं। और दोस्तों ये जो आहूजा मॉडल है इसमें जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ रहता है वो आप ना खोल के भी बोर्ड को ओपन कर सकते हो। आप देख सकते हो इसका तीनों जो लेग होता है उसको अलग करके ये बोर्ड को ओपन कर सकते हो, और इसको सोल्डरिंग करके फिर से लगा के ऐसे ही सोल्डरिंग कर दे सकते हो। क्योंकि इसलिए मैं आपको बोला आप अगर ये ट्रांजिस्टर रिप्लेस कर दोगी तो आपका प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होगा, क्योंकि इसका ये जो आपको दिखाई भी नहीं देगा आपका जो रजिस्टर जो लूज कॉन्टैक्ट है। तो आप ऊपर से ही ट्रांजिस्टर रिप्लेस कर दोगी, आपको तो नीचे नज़र नहीं आएगा क्योंकि वो तो पीछे साइड में शोल्डरिंग किया हुआ है। तो इसीलिए काम को समझ में आना चाहिए, और नहीं तो आप इसका प्रॉब्लम ही समझ नहीं पाओगी। तो इसलिए खोल रहा हूँ मैं, आप देख सकते हो। और दोस्तों आपका कोई भी एम्पलीफायर हो, अगर आप ये मेरे साइड से हो, मेरा एड्रेस है वेस्ट बंगाल कोच बिहार डिस्ट्रिक्ट दिनाटा। दिनाटा के आसपास एक छोटा सा
मार्केट है बामनहट, और बामनहट के बाद एक है चौधरी हट। वहाँ से बोल रहा हूँ मैं। अगर इस किसी के साइड में हो, मेरा साइड में कोई हो, आपका कोई एम्पलीफायर अगर प्रॉब्लम हो जाए तो मेरे साथ कांटेक्ट करके मेरे साथ बात कर सकते हो और रिपेयर भी करा सकते हो। आप अगर चाहे तो मेरे को कमेंट कर सकते हो, मैं आपको बाद में नंबर, कांटेक्ट नंबर दे दूंगी और मेरे साथ बात करके ले आ सकते हो या तो फिर भेज सकते हो। और इसमें जितना भी सोल्डरिंग है आपको करना चाहिए, क्योंकि इसमें रजिस्टर जो होता है ये थोड़ा हीट हो जाता है। साउंड के साथ साथ ये हीट हो जाता है। ये हीट होने से इसका जो लेग है वो थोड़ा हीट होने के कारण थोड़ा डिसोल्डरिंग हो जाता है, इसीलिए इसको फिर से सोल्डरिंग करना होगा आपको। तो अभी देख सकते हो मैं सोल्डरिंग कर दिया है अभी, ये दो जो रजिस्टर है इसको, और उस साइड में अभी दो है, उसको भी सोल्डरिंग करके आपको दिखाऊंगा। और लूज वो दो हीट नहीं हो रहा था उसको भी दिखाऊंगा आपको, क्योंकि ये तो हो रहा था, चल रहा था, लेकिन ये दो एक दिन बाद फिर से ऐसा हो जाता है। क्योंकि उसी तरह एसी को भी ऐसा हो रहा था, लेकिन ये जो लेग है ये थोड़ा लगा हुआ था, इसीलिए काम कर रहा था। कभी कभी मैं इस स्पार्किंग करके उसके साइड में एक कार्बन आ जाता है, तो वो कनेक्शन नहीं मिलता है इसको, इसलिए ऐसा होता है। आपको आपको मिलेगा भी ऐसा ही, भी ऐसा भी काम मिलेगा। काम करते हो इस लाइन का, आपको आप इस लाइन का जो रिपेयरिंग का काम होता है, आप देख सकते हो कभी कभी ऐसा होता है, सोल्डरिंग भी किया हुआ है, सब कुछ किया हुआ है, फिर भी उसमें लाइन नहीं मिल रहा है आपको। तो उसमें अंदर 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 में कार्बन आ जाता है, इसलिए लाइन नहीं मिलता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना होगा। और आप देख सकते हो मैं सोल्डरिंग कर रहा हूँ ट्रांजिस्टर को। और दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो मेरे चैनल को, और लाइक शेयर कमेंट भी कर सकते हो। तो अभी देख सकते हो मैं पूरा दिखाया ना नहीं आपको, वो जो जितना भी है मैं सोल्डरिंग कर दिया अभी। तो अभी ओके है, आप देख सकते हो साउंड भी दे रहा हूँ, चेक कर रहा हूँ आपको, और लोड डाल के भी मैंने चेक किया और आपको भी दिखा दे रहा हूँ। अभी देख सकते हो साउंड आ रहा है, अभी एकदम ओके आ रहा है साउंड, और हीट भी नहीं हो रहा है, और हीट ज़्यादा हीट नहीं हो रहा है, दोनों साइड सेम सेम हीट आ रहा है, ताकि एक दो ट्रांजिस्टर अगर काम करे उसके ऊपर ही पूरा लोड आता है, इसीलिए थोड़ा ओवर हीट हो जाता है। अभी जितना भी 12 ट्रांजिस्टर है, ट्रांजिस्टर 12 भी काम कर रहा है, इसलिए उतना हीट नहीं हो रहा है, हल्का हीट हो रहा है, और यही सही है, हल्का हीट होना ही सही है। और आपको दिखाता हूँ मैं, आप देख सकते हो इसमें साउंड देके आपको चेक कराता हूँ। और यूनिट भी है मेरे पास, यूनिट लगा दिया मैंने 100 लाइन में, और ओहम्स लोड लाइन में लोड लगा दिया मैंने, ताकि ये जो एम्पलीफायर है अच्छे से काम करे। और मैंने वाट भी चेक किया, ये 700 वाट के करीब जा रहा था लोड डालने के बाद। तो फिर भी कभी कोई भी ट्रांजिस्टर शॉर्टिंग नहीं हो रहा था, तो ये अच्छा ट्रांजिस्टर है। तो आप देख सकते हो ये लेवल लाइट आ रहा है, अभी मास्टर वॉल्यूम भी काम कर रहा है, लेकिन मास्टर वॉल्यूम ख़राब नहीं था, इसका जो ग्राउंड लाइन है वो टूट गया था, इसलिए ऐसा हो गया। तो उसको भी लगा दिया, और जो नीचे जो हिल रहा था उसको भी मैंने सोल्डर कर दिया, और साउंड भी सुन सकते हो आप। तो ओके दोस्तों, थैंक यू।